मेरठ में एक बहुत फेमस शॉप है बसंत, जो बुढ़ाना गेट पे पड़ती है। भाई यहाँ के ये जो खस्ता चीज़ें आप देख रहे हो ना, जो हम स्नैक्स को सर्व कर सकते हैं गेस्ट के सामने भी, और कोई भी फेस्टिवल पड़ता है तो यहाँ पे भी हम लोग सर्व कर सकते हैं। बहुत ही स्वाद होती है यहाँ के। आप मिठाई लो या फिर नमक वाली चीज़ें लो, बहुत ही बढ़िया होती है, एक नंबर। कभी भी मेरठ आओ, या अगर आप मेरठ से बिलोंग करते हो तो ज़रूर ट्राई करना अगर आपने अब तक नहीं करी। और प्राइस और क्वालिटी वाइज भी एक नंबर होती है, देख के मन कर गया ना